हम छतरपुर रेलवे स्टेशन के पास आए हैं। ये देख सकते हैं आप छतरपुर रेलवे स्टेशन, ये बहुत ही अच्छा और सुंदर है, जहाँ हेलीपैड की सुविधा भी है। आप देख सकते हैं हेलीपैड की सुविधा है, 3 जगह, एक आगे हेलीपैड की सुविधा है, एक इस साइड देख सकते हैं। ये बहुत ही अच्छी खूबसूरत जगह है देखने के लिए, आप यहाँ आ सकते हैं। और आप आगे हाईवे रोड देख सकते हैं, जहाँ से खजराई की ओर जाएंगे तो बाबा बागेश्वर धाम पहुँच सकते हैं। तो आप आइए जहाँ एमपी छतरपुर में, और ये बहुत ही अच्छी जगह है घूमने के लिए। आप देख सकते हैं हमारा नेशनल फ्लैग दिख रहा है, बहुत ही बढ़िया खूबसूरत रेलवे स्टेशन है। जी अभी ट्रेन आई है खजुराहो की ओर से, खड़ी हुई है। खजुराहो से चल के ललितपुर होते हुए जाएगी भोपाल के रास्ते।